अस्सलाम वालेकुम और नमस्कार मैं जिया हूँ और मौजूद हूँ अपने चैनल जर्नी विद जिया पर आज के इस वीडियो में हम अपने उन तमाम देखने वालों से एड्रेस कर रहे हैं जो किसी भी किस्म का ऑनलाइन बिजनेस करते हैं अपने प्रोडक्ट्स को ऑनलाइन फरोख करते हैं और वो इस अपने कारोबार को बढ़ाना भी चाहते हैं और हर बिजनेस मैन की ख्वाहिश होती है कि अपने जो भी वो कारोबार करता है उसको एक्सपेंड करे उसको बढ़ाए इंटरनेशनल लेवल तक लेके जाए और आप अपने देश में बैठकर ये बिजनेस कर रहे हैं या आप पहले से ऑनलाइन बाहर के मुल्कों में भी कर रहे हैं लेकिन आपको इसको मजीद एक्सपेंड करने के लिए मजीद प्रॉफिट के लिए मजीद आसानियाँ अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड करने के लिए जो कुछ दरकार है वो आज के इस वीडियो में हम आपको दे रहे हैं मौजूद है सब कुछ वो इंफॉर्मेशन वो तमाम मलुमत जो आज हम आपको देने वाले हैं तो आपकी बहुत ही फायदे में आने वाली है इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा शुरू से आखिर तक देखिए ताकि तमाम जो तो आप तक पहुंचे क्योंकि बहुत कारामद है अच्छा एक बात और कि अगर आप पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और साथ लगे बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और अगर हमेशा से देखते हैं तो हम वाकई आपके बहुत ही मशहूर हैं तो रहिए हमारे साथ शुरू करते हैं तो जो भी बिजनेस आप अपनी कंट्री से अपने देश से बैठ के कर रहे हैं जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनके जो भी अखराजात हैं उनके लिए तमाम दुशवारियां टाइम के साथ साथ यानी एक तो एक लंबा वक्त लेती हैं अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंचने के लिए फिर उनके अखराजा जो पोस्टल आप उठाते हैं जब इतनी दूर से आप भेजते हैं तो जाहिर है कि अखराज ज्यादा आते हैं जिसकी वजह से उस प्रोडक्ट के ऊपर कीमत बढ़ जाती है कॉस्ट बढ़ जाती है जब कॉस्ट बढ़ती है तो खरीदार कम होते हैं कस्टमर कम होते हैं उसी प्रोडक्ट को फिर लोग ऑनलाइन लेने के बजाय रीजनल तौर पर खरीदने की कोशिश करते हैं लेकिन बहुत सारी ऐसी भी चीजें होती हैं जो कि ऑनलाइन ही लेनी पड़ती हैं और जिनको उस रीजन के लोग दूसरी उनके पास कोई सहूलत नहीं होती खरीदने की बहुत सारी ऐसी चीजें हम देशों में यहाँ पर आकर जब इन बाहर के मुल्कों में आकर रहते हैं तो बहुत सारी ऐसी चीजें हमारे अपने देशों की ऐसी होती हैं जो हमें यहाँ पर नहीं मिलती और हम चाहते हैं कि हम ऑनलाइन खरीदें तो लिहाजा एक ऐसी मार्केट बन गई ऑनलाइन कस्टमर्स की और बिजनेसमैन की कि जिसका होना अब एक लाजमी अमर बन गया है ये बिजनेस तो यानी करना ही करना ही है कस्टमर को भी जरूरत है बिजनेस मैन को तो है ही तो फिर उसके बाद जो चीज हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं उस पर हम बात करते हैं कि अमेजोन हो ई हो एटसी हो या आपकी अपनी वेब शॉप हो किसी भी किस्म की कोई भी आपकी बिजनेस की शक्ल हो सकती है जो आप परोख कर रहे हैं वेबशॉप हो सकती है उसमें जितनी भी दिक्कतें दुशवारियां आपको दरपेश हैं उसके लिए जो बिजनेस मॉडल हम आज आपको प्रोवाइड कर रहे हैं वो आपके लिए एक बहुत एक खुशखबरी की तरह है कि हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं वेयर हाउसिंग फैसिलिटीज यानी कि वेयर हाउस जब हम आपको प्रोवाइड करते हैं एक पहले तो मैं इसकी तफसील में जाने से पहले मैं आपको एक बता दूं कि एक तो वेयर हाउस है जो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं वेयर हाउसिंग सर्विसेज उसके साथ साथ जो दूसरी चीज है वो है फुलफिलमेंट सर्विसेज तो अब डिटेल्स क्या है जी बिजनेस मॉडल जो हमने आपसे बात की है फुलफिलमेंट सेंटर की वेयर हाउसिंग की तो वेयर हाउस जैसे नाम से जाहिर है कि स्टोर हाउस है एक बहुत बड़ा एक वो जगह होती है जहां पर ऐसी प्रोडक्ट्स जो भी पार्सल्स हैं उन तमाम को स्टोर किया जाता है और आगे एक जगह से वो आती हैं और आगे जाती हैं तो लिहाजा जहां से ऑर्डर आते हैं उनको वहां भेज दिया जाता है अब जब आप जर्मनी के वेयर हाउस में जब आप अपनी प्रोडक्ट्स को भेजेंगे तो आप इस बात के लिए आपकी जो सबसे बड़ी आसानी है वो ये है कि आप जब भेजेंगे तो आप बल्क में भेजेंगे यानी आपको कोई भी अपनी जो प्रोडक्ट्स आप भेज रहे होंगे जो आपको अपनी अपने कस्टमर्स के लिए जो भी चीज़ें आपने सेल आउट करनी है तो एक बल्क में आप भेजेंगे क्योंकि आपको मालूम होगा कि हमारे जो ये जो वेयर हाउसेज हैं यहाँ पर वो चीजें महफूज हैं और एक मद्दत के लिए महफूज यानी जैसे जैसे वक्तन वक्तन आपकी टाइम टू टाइम जैसे जैसे ऑर्डर आते जाएंगे वहां से वो चीजें निकालेंगे और कस्टमर को सेंड करते रहेंगे क्योंकि बल्क में भेजने का फायदा यह है कि लंबे अरसे के लिए आपका जो पोस्टल का जो वक्त था जो आपके अखराज है वो एक दफा में आपने वो कर लिए टाइम की जो जितनी वैल्यू इस इस हमारी इस प्रोजेक्ट के बाद आपको मिलने वाली है कि एक कस्टमर आपसे कोई चीज मंगवाता है इंडिया से आप भेजते हैं वो है जर्मनी में या यूरोपियन रीजन रीजन की किसी भी कंट्री में है बहुत सारे यहाँ पे आपको पता है कि कितनी बड़ी एक यूरोप की कितनी बड़ी एक मार्केट है आप इंडिया से भेज रहे हैं पाकिस्तान से भेज रहे हैं तो एक वक्त लगता है और कस्टमर के दिमाग में भी ये होता है कि चीज अभी चलेगी इंडिया से तो पहुंचेगी तो सत्ताईस दिन अट्ठाइस दिन तो लगने ही है और फिर उसके बाद अगर उसको पसंद नहीं आती है तो उसको कस्टमर के दिमाग में शुभ जरूर होता है कि अभी आने में इतना वक्त लगा है तो मेरी चीज अगर पसंद नहीं आई मुझे तो मेरे पैसे रिफंड होने में और चीज वापस जाने में और दूसरी चीज आने में कितना ज्यादा टाइम लग जाएगा तो फिर एक हेजिटेशन एक एक अजीब सी एक कंफ्यूजिंग सी स्टेटमेंट होती है कि जी अब इसका मतलब है कि इसको हम ना ही करें तो वो जो तमाम कंफ्यूजन है एक टाइम का और एक आपकी जो पोस्टल जो अखराजा हैं वो भी बढ़ते हैं ना जब आप इंडिविजुअली किसी को कोई पार्सल सेंड करते हैं या बल्क में करते हैं बहुत मुख्तफ उसके अखराज होते हैं तो कस्टमर के लिए ये दोनों चीजें और आपके लिए भी वो दोनों चीजें फायदेमंद हैं एक तो आपका वक्त बचा ऊपर से आपकी कॉस्ट बची यानी पोस्टल कॉस्ट तो कस्टमर को ये इतमान हासिल है कि जो मैंने क्योंकि आपने अपनी लोकेशन में जब अपनी प्रोडक्ट की आप लोकेशन लिखते हैं डिस्क्रिप्शन में तो आप वहां पर जर्मनी लिखेंगे तो जो भी कस्टमर है वो इस चीज़ को रियलाइज करेगा और इसकी प्रोडक्ट की जो लोकेशन है वो जर्मनी है वो पूरे यूरोप में कहीं पे भी रिसाइडिंग हो वो चीज एक दो दिन के अंदर उसके पास पहुंच रही है न सिर्फ वो प्रोडक्ट उस तक पहुंच रही है बल्कि अगर उसको पसंद नहीं आती सूरत में उसको वो चीज वापस भेजने में या रिफंड कर लेने में अपने पैसे बहुत आसानी का उसको सामना है उसके लिए बहुत आसान है ये कस्टमर रिलैक्स्ड है तो वो आपके लिए एक बहुत अच्छी रेपुटेशन का बाइस है वो आपको ज्यादा स्टार्स देगा आपकी रेपुटेशन अच्छी होगी जितनी आपकी रेपुटेशन अच्छी होगी उतना ही उतना ही आपका बिजनेस उतना ही एक्सपेंड होगा बढ़ेगा ये बिजनेस का एक बिल्कुल ही बुनियादी असूल है कि कस्टमर की सेटिस्फेक्शन आपके बिजनेस की कामयाबी है जब वही कंफ्यूजन हो रहा है वही परेशान हो रहा है तो फिर वो बिजनेस आगे इतना फैलता नहीं इतना चलता नहीं इतनी उससे चलता भी है तो बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता फास्ट मूविंग वर्ल्ड में जो भी सर्विसेज हैं वो इसी तरह से ही ज्यादातर हो रही हैं जो भी मैंने सर्विस आपको बताई है कि ये वेयर हाउस और ये जो फुलफिलमेंट सेंटर की सर्विसेज हैं ये जब तक आप अपने इस्तेमाल में नहीं लाने वाले आपका बिजनेस उस तरह से एक्सपेंड नहीं होने वाला बात कर लेते हैं कि इस तमाम सर्विसेज का प्राइसिंग मॉडल क्या होगा यानी हमारी जो भी हम आपको सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं यानी कि एक तो हो गई हमारी वेयर हाउसिंग और एक फुलफिलमेंट सेंटर जो हम पूरा है हमारा यानी फुलफिलमेंट सर्विसेज तो उसकी प्राइसिंग मॉडल क्या होगा देखें सबसे पहले बात करते हैं हम वेयर हाउस की वेयर हाउस की जो भी प्राइसिंग है, है जो भी इसके एक्सपेंसिस है जो भी कॉस्ट होगी वो अकॉर्डिंग टू आपकी प्रोडक्ट होगी यानी कि कितनी है क्या है पूरा कंटेनर है सौ है दो सौ है एक हजार है दो हजार है आधा कंटेनर है इट डिपेंड्स कि आपकी वो प्रोडक्ट की क्वांटिटी कितनी है साइज कितना है चीज क्या है बहुत फ्रेजाइल कोई चीज है या हैवी चीज है वो अकॉर्डिंग टू दैट प्रोडक्ट वो फिर उसी तरह से हम डिसाइड करते हैं यानी जो भी उसकी कॉस्ट आएगी वो अकॉर्डिंग टू दैट प्रोडक्ट होगी वो ये तो गया हो गया वेयर हाउस की कॉस्ट हो गई फिर उसके बाद आ जाती है आपकी फुलफिलमेंट सेंटर में क्या चीज आती है फुलफिलमेंट सेंटर में वो तो तमाम चीजें यानी हैंडलिंग उसकी पैकिंग उसको जो सेंड करना होता है वो तो तमाम चीजें जिसमें हैंडलिंग और पैकिंग बहुत खास अहमियत की हामिल होती है तो ये आ गई आपकी फुलफिलमेंट सेंटर के काम है ये ये हमारी वो टीम करती है जो इस सेंटर से बिलोंग करती है वो तमाम वो तमाम वो क्या कॉस्ट लेकर आएंगे वो भी अकॉर्डिंग टू योर प्रोडक्ट तो ये दोनों सर्विसेज जो है ये इसका मतलब क्या हुआ कि ये आपकी उस प्रोडक्ट को आपने उसको भेज के आपका काम खत्म हो गया आपने एक बल्क में हमारे पास चीजें रखवाई थी हमने अकॉर्डिंग जब हमारे पास ऑर्डर आएगा उसको भी हम देखते रहेंगे पैकिंग भी हम देखेंगे और अकॉर्डिंग टू दैट ऑर्डर हम वो चीज वहां पर पहुंचाएंगे और पैकिंग हैंडलिंग और स्टोर में उसको रखना एक लोंगर टाइम के लिए वो तमाम चीजें एक पूरा एक बिजनेस मॉडल है जो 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 हमने आपको बताया है है इन शॉर्ट ये कि वेयर हाउस की फैसिलिटी वो उसकी कॉस्ट क्या है वो डिपेंड करता है आपकी भेजी हुई प्रोडक्ट की साइज और उसकी क्वांटिटी पर यानी कि वो क्या पूरा का पूरा, का पूरा है, कंटेनर है कि आधा कंटेनर है कि दस बीस हजार कितनी है वो क्वान्टिटी डिपेंड करता है और वो उसका साइज क्या है वो फ्रेजाइल तो नहीं वो तमाम चीजें इस बात को देखने के बाद हम एग्रीमेंट करते हैं कि इसकी क्या कॉस्ट है और जाहिर है कि बहुत ही रीजनेबल कॉस्ट होती है जब ये बिजनेस हम कर रहे हैं फिर उसके बाद आ जाती है आपकी फुलफिलमेंट सर्विस जो हमारी है इस फुलफिलमेंट सेंटर में जो हम हमारी टीम काम करती है वो है जो आपकी जो शिपिंग से रिलेटेड और पैकिंग से रिलेटेड यानी कि जो एक दफा चीज गई समाइम्स वो वापस भी आती है तो दोनों सूरतों में जो डिलीवरी सर्विसेज हैं वो आप उससे बिल्कुल बेफिक्र होकर बैठे रहते हैं हमने खुद ही कस्टमर को भेजी भी उसको पसंद आ गई बहुत अच्छी बात है स्टार्स दे दिए नहीं पसंद आई उसे रिफंड करनी है उसे भेजना है उसने अपने अमाउंट भी अगर वापस लेनी है या चेंज करना है एक्सचेंज करना है जो कुछ करना है वो हमारा दर्द सर है हमने किया हमारे वेयरहाउस में चीज पड़ी भी है उसने वापस की हमने वापस वापस अपने वेयरहाउस में रख दी उसको उसकी अमाउंट रिफंड कर दी तो ये तमाम चीजें जो एक अच्छे बिजनेस की बुनियाद होते हैं वो तमाम चीजें हम आपको इस वक्त वो फैसिलिटीज प्रोवाइड कर रहे हैं कि बिजनेस ने तो एक्सपेंड होना ही होना है तो ये तमाम सर्विसेज हासिल करने के लिए आप हमसे कहाँ करेंगे हमारे व्हाट्सएप नंबर भी मौजूद हैं हमारी आप व्हाट्सएप पे भी हमसे हमारे बिजनेस व्हाट्सएप है जिसपे हम हमसे कर सकते हैं हमारी ईमेल एड्रेस पर आप हमसे करेंगे क्योंकि अच्छा और खास अर्जेंट अगर कोई आपको रिक्वायरमेंट है कोई अर्जेंट सवाल है कोई अर्जेंट आपको इसी वक्त बिजनेस कोई डील हमसे करनी है कोई एग्रीमेंट आपको फौरी करना है तो आप देखें ये जिया का जो ये हमारा जो चैनल है इसके ऊपर इस चीज का रता ना कीजिए आप हमसे करेंगे ई के थ्रू या व्हाट्सएप पर जो बिजनेस व्हाट्सएप होता है जो तरीके कार होता है तो उम्मीद तो यही है कि तमाम मालूम आप तक पहुंच चुकी है बड़ी डिटेल से हमने आप तक पहुंचाई है अभी भी कोई सवाल आपके जहन में है तो आप जरूर हमसे कीजिए हम आपके साथ हर वक्त मौजूद हैं सवाला करने के लिए आप हमारी ये जिया के चैनल की साइड भी इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन जैसे मैंने आपको कहा कि जब आपको ये बिजनेस डील के मुतालिक हमसे कोई बात करनी है तो हमारे ईमेल पर हमारे बिजनेस व्हाट्सएप पर कीजिए और फिर कहते हैं कि रखिए अपना अपने घर वालों का अपने परिवार का बहुत सारा ख्याल मिलते हैं आपसे फिर किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ